जय आदिदेव धन्वंतरी की। आयुर्वेद के बारे में हमने बहुत वीडियोस बनाए हैं और आपने उनको बहुत सराहा है, इसलिए आपका बहुत धन्यवाद। आज त्रिभुवन कीर्ति रस के बारे में थोड़ा बताते हैं। त्रिभुवन कीर्ति ये जो रस है वो बहुत उपयुक्त है, इसका व्यापक उपयोग हो जाता है। ये कफ विकारों के लिए प्रधान रस है, क्योंकि इसमें हिंगुलं च विषम योषम टंकणम मागधी शिफाम, तो इसमें हिंगुल है। और हाँ, एक खूबी है आयुर्वेद की, आप जानते हैं कि जो विष द्रव्य है, अन्यथा जो विष द्रव्य माने जाते हैं जिसका शरीर को अपाय हो जाता है, वो द्रव्य भी शुद्धिकरण के ऐसे टेक्निक है कि उसका बहुत ज़्यादा औषधि उपयोग हो जाता है। ये आयुर्वेद की खासियत है। ये विष द्रव्यों का भी औषधि उपयोग होता है, ना कि केवल वो निर्विष होते हैं, लेकिन उनका औषधि में उपयोग हो जाता है। तो उसमें विष मतलब अतिविष है, विष द्रव्य अनेक है। और इसमें धतूर भी है। धतूर के पत्ते, धोत्रे के पत्तों का रस निकाल के उसका यूज होता है त्रिभुवन कीर्ति में। और तुलसी का रस, उसका भी रस निचोड़ के तुलसी का पंचांग होता है, तो उसका भी त्रिभुवन कीर्ति में उपयोग होता है। तो ये सब बातें हो गई उसके निर्मित की, लेकिन आपके लिए उपयुक्त बात ये बताता हूँ कि ये सर्दी, खांसी, कफ निकलने वाला हो या ना निकलने वाला, दोनों प्रकार का कफ, और प्रतिशय, सर्दी मतलब प्रतिशय भी होता है, मराठी में सर्दी यूज करते हैं वर्ड। सर्दी का मतलब ठंड है हिंदी में, तो ठंडी ज़्यादा लगेगी तो भी उपयुक्त है। और प्रतिशय मतलब आप क्या बोलते हो उसको, जुकाम, तो जुकाम के लिए भी बहुत उपयुक्त है। इतना ही नहीं, आपको कुछ हुआ भी नहीं है लेकिन आप भीग के आए, आपके प्रकृति का कारक है, तो त्रिभुवन कीर्ति ले लीजिए 2 गोलियां। वैधानिक इशारा, कोई भी आयुर्वेदिक वस्तु का उपयोग अपने वैद्य के सलाह से करें। हम बहुत सारी बातें बताएंगे, लेकिन सलाह वैद्य की लेनी चाहिए। धन्यवाद।